नमस्कार दोस्तों, अर्जुन डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज आपको इस वीडियो में दूसरी ब्यात की भैंस दिखाएंगे जिसके नीचे दूध 12 लीटर है। ये बिक्री के लिए उपलब्ध है। जिला श्री गंगानगर, राज्य राजस्थान। ये स्क्रीन पर भैंस देख रहे हैं। कुंडा सिंह लिखा है, मोटिया थाना है इसका। देख सकते हैं शांत स्वभाव की है, बच्चा टोर रहा है इसको, ना कोई मारने की बात। पीठ पुट्ठे की क्वालिटी देख सकते हैं आप। हाइट लेंथ की भैंस है, भारी भरकम। इसे खरीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकता है। जो इसका रेट है वो 1,10,000 रुपये है। फिक्स रेट है ये। इस रेट से लेना चाहिए तो संपर्क कर सकता है। को अंत तक देखने